डोरेमोन का हवा में उड़ने वाला गैजेट मुझसे गलती से कहीं खो गया है दोस्तों। चलो इस छिपकली के अंडे को तोड़कर देखता हूँ। अगर डोरेमोन का उड़ने वाला गैजेट नहीं मिला तो वो अब अपना दूसरा गैजेट मुझे कभी नहीं देगा। अरे नहीं, अंडे के अंदर तो ये लड़की है। अब क्या होगा? कहीं ये गधा डोरेमोन के गैजेट को निगल तो नहीं गया है ना? चलो दोस्तों इसे तोड़कर देखते हैं। जरूर इसी के पेट में डोरेमोन का गैजेट होगा। ये क्या दोस्तों, गैजेट तो गधे के पेट में भी नहीं है। अब डोरेमोन मेरा मदद कभी नहीं करेगा। बस अब यही लास्ट गोल्डन वाला छिपकली का अंडा बचा है। डोरेमोन का गैजेट पक्का इसी अंडे के अंदर होगा। इसे तोड़ता हूँ, लेकिन उससे पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटीज को तो सब लोग लाइक सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं आज अपने प्यारे पापा के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करता है और कमेंट में ऐसा रेड दिल सेंड करता है। ये क्या हो गया दोस्तों, इस अंडे से भी ये लड़की बाहर आई। अब डोरेमोन कभी अपना गैजेट मुझे नहीं देगा।